घर में जब भी दूध आए, चाहे पैकेट से आ रहा हो, थैला से आ रहा हो, बोतल से आ रहा हो, जब बाहर से दूध आए तो सबसे पहले हाथ में घर की बहुओं को, घर की नारियों को, माताओं को वो दूध अपने हाथ में लेना चाहिए। क्योंकि शास्त्र की नीति है, दूध हाथ झेले तो पूत पालन